ये देखो सब तो पहले ये कचरा है सारा, ये पिस्टन है कहते पिस्टन दी जरिया का बाद रिंग दे स्लीप बगैर ही अगर स्लीप लो नहीं दी तो पिस्टन नवा पावे। अगर ये पुराने पिस्टन तो रिंग ही पावने पावे नवे तो जरी लाजमी साफ़ करनी होती है। डिठे वेंदे कचरा ही पहले बहुत ज़्यादा हूँ थोड़ी साफ़ मजीद ही साफ़ करें किस नाल ई आ रही ब्लेड नाल तो एल्फे सारे सुराख इंदे खुले सूँ क्योंकि बोला कभी चले खुल के।